हाय फ्रेंड सब्सक्राइब करंतु ओडिया टेक टाइम आउ बेल आइकन क्लिक करी सबु वीडियो रो नोटिफिकेशन पांतु। हेलो फ्रेंड जय जगन्नाथ आपण मानकु स्वागत मोर यूट्यूब चैनल ओडिया टेक टाइम रे। फ्रेंड्स सबुथर परी मु एथर भी आपण को किछि नियुक्ति सूचना देवा पई जाउछि कि आपण माने जदि मेट्रो रेल रे चाकरी करिया पई चाहुचंती ताहले ये वीडियोटी आपण लास्ट पर्यंत देखंतु। फ्रेंड्स वैकेंसी आसी लखनऊ मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन लिमिटेड उत्तर प्रदेश रु आसी इटा दुईटी कैटेगरी रु आसी एग्जीक्यूटिव कैटेगरी प्लस नॉन एग्जीक्यूटिव कैटेगरी रु आसी। तो मु आपन को इटा फास्ट एग्जीक्यूटिव कैटेगरी कौन कौन पोस्ट अच्छी चलतु कहीदेवी। देखंतु एग्जीक्यूटिव कैटेगरी असिस्टेंट मैनेजर पई आसी सिविल इलेक्ट्रिकल S&T अकाउंटेंट्स HR पब्लिक रिलेशंस सेमती का नॉन एजुकेटिव कैटेगरी पे कौन आछि देखंतु। नॉन एजुकेटिव कैटेगरी पे आछि जूनियर इंजीनियर सिविल इलेक्ट्रिकल S&T पब्लिक रिलेशन असिस्टेंट। तो सर्वमोट 183 पोस्ट आछि। ए माने ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई करि पारे समस्ते एगुडा अप्लाई करि पारिबे। एटार अप्लाई मोड रोचे ऑनलाइन ले इथिरे सिलेक्शन प्रोसेस कौन रोचे देखंतु। सिलेक्शन प्रोसेस होची आपन को एठू रिटन एग्जाम देवा पई पड़िबो। दुईटी पेपर रे रिटन एग्जाम देवा पई पड़िबो। तापर ट्रेड टेस्ट रोची मेडिकल एग्जाम रोची। आपन को सैलरी कौन दिया जिवो सैलरी देखंतु एग्जीक्यूटिव कैटेगरी पोस्ट पई सैलरी होची पर मंथ 50,000 रु 1,60,000 पर मंथ रोची। देन नॉन एजुकेटिव कैटेगरी पे सैलरी नॉन एजुकेटिव कैटेगरी जो पोस्ट रोची सैलरी रोची 33,000 रु 67,300 पर्यंत रोची पर मंथ। जॉब लोकेशन रहिबो ईपी मेट्रो रेल। आपन को एज लिमिट मिनिमम 21 वर्ष हेथिबा दरकार मैक्सिमम 28 वर्ष पर्यंत हेथिबा दरकार। देखंतु एप्लिकेशन फीस कौन रोची जनरल OBC EWS पई रोची 590 टंका। सेमती का SC ST PH पई रोची 236 टंका जहा कि एटा आपण ऑनलाइन ले बा ऑफलाइन ले पेमेंट करि परिवे। देखंतु एजुकेशन जोटा क्वालिफिकेशन रोची आपनकर डिप्लोमा डिग्री करिथिबा दरकार। आपण केमती अप्लाई करिवे आपण कोन करिवे ना यार ऑफिशियली जो वेबसाइट रही आपण साइट को जाई कि आपण अप्लाई करि पारिबे। तो देखंतु इंपोर्टेंट डेट रहुची स्टार्टिंग डेट एथरे रही 22 नवंबर 2019 रु स्टार्ट हेची लास्ट डेट हैला 23 डिसेंबर 2019। तो आपण को कोन करे पई पड़िबो आपण 23 तारिख पूर्व एथरे आपण अप्लाई करि पारिबे। तो अप्लाई करिया पई देखंतु मोर डिस्क्रिप्शन ले मो नोटिफिकेशन दे देबी PDF फाइल रे पाई पारिबे प्लस लिंक भी मु दे देबी अप्लाई लिंक। देखंतु फ्रेंड आपण माने जते बळे अप्लाई लिंक को क्लिक करिवे तो आपण को उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन जो वेबसाइट अछि सेटार होम पेज आसी जिवो। तो देखंतु एमती का आपण को आसीबो आसला परे साइड रे अछि रजिस्ट्रेशन फॉर न्यू कैंडिडेट। तो आपण सेटा को क्लिक करिवे तो सेटा को क्लिक कला परे आपण को एमती सब शो करिवो रजिस्ट्रेशन फॉर्म। तो फॉर्म आपण पूरा भरिया पई पड़ियो जहाँ भी एठी जा अछि हम मोबाइल नंबर ईमेल एड्रेस आपण भरिवे बाकी आपण नाम भी भरि के रजिस्टर करी आपण माने अप्लाई करि पारिबे। तो आपण माने एमती का मेट्रो रे अप्लाई करंतु बहुत बड़े बढ़िया वैकेंसी आसी आपण माने अप्लाई करिवे।